व्हाट्सएप पे हमने उनकी खूबसूरती में एक गीत गा दिया। वाह वाह। व्हाट्सएप पे हमने उनकी खूबसूरती में एक गीत गा दिया और मैसेज में ये भी लिख दिया कि बाबू खाना खा लो। रिप्लाई आया उनका कि ये गीत अपनी गांड में डाल लो। और बोली कि मुझे तुम सिंगर नहीं पसंद, मुझे पसंद है सिंगर के। और तेरी माँ की भैंसड़ी के। I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time.